पर ऐसा आवाज़ आता है, सिर्फ देखिए ऐसा आवाज़ आ रहा है। ये सिर्फ छोटा सा सीधा करने पर नहीं आता है। देखिए सीधा करने पर नहीं आ रहा है, कलटाने पर आ रहा है। ऐसा कलटाने पर आ रहा है तो हम लोग इसे कैसे ठीक करें हम आपको बता दे रहे हैं। ठीक है, वीडियो को बने रहिए। ये पूरा लूज हो गया है। नया देखिए, नया ऐसा रहता है। नया में ये स्प्रिंग पूरा काम कर रहा है। इसमें पूरा स्टार्ट करो। सिंगल देखिए दोस्तों, वो साउंड हट गया है। वो साउंड हट गया है। इसी तरह भी आप भी